बच्चे सोते वक्त जोर जोर से स्नोर करता है। आपको लगता है बस आदत है। ये स्लीप एपनिया का साइन हो सकता है। अगर हर रात फैन से भी ज्यादा आवाज आ रही है तो हो सकता है उसका एयरफ्लो रात को ब्लॉक हो रहा है। सोते वक्त अगर बच्चा 2 से 3 सेकंड सांस रुकता है और फिर अचानक से गैस्प करता है तो ये ऑब्स्ट्रक्शन का क्लियर साइन है। पूरी नींद ना मिलने का असर दिन में दिखता है, या तो बच्चा लो एनर्जी रहेगा या फिर इतना हाइपर की ADHD जैसा लगेगा। एक साइन भी दिखे इग्नोर मत करो। स्लीप एपनिया ग्रोथ, फोकस और हेल्थ दोनों पे इफेक्ट करता है, पर इसका ट्रीटमेंट सिंपल होता है।